अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल और गुड मॉर्निंग। कैसे हैं जी आप सब? तो अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब अपने घरों में खुश हों, आबाद हों, अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छा टाइम गुजार रहे हों। और आज 2 दिन के बाद मैं घर आई हूँ। आपको मैंने बताया था अपने पिछले व्लॉग्स में कि मैं अम्मी के घर गई हुई थी। मेरे हस्बैंड थोड़ा सा आउट ऑफ सिटी थे, तो उसके बाद कल शाम को वो वापस आए और हम लोग फिर कल रात में ही घर आए हैं। और अभी ये जो मैंने फ़ूड प्रोसेसर लिया था, तो मैं सोच रही थी कि इसको मैं चेक कर लूँ और यूज़ करके मैं देखूँ। 7 डेज़ की इन्होंने मुझे वारंटी दी थी, तो मैंने लिया था। उसके बाद मैं घर रख के और चली गई थी, अम्मी की तरफ चली गई थी। तो आज सुबह को जब मैं उठी हूँ तो मैंने सोचा मैं सबसे पहले इसमें आटा गूँध के देखती हूँ कि कैसे गूँधा जाता है, क्या है इसका रिज़ल्ट, क्या है, तो मैं देखती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आटे की जो मैक्सिमम लिमिट थी, जो क्वांटिटी की, वो इस पे लिखी हुई थी 1.5 kg। तो इसलिए मैंने सोचा मैं थोड़ा सा ज़्यादा गूंद के देखती हूँ, चेक करती हूँ कि इसका रिज़ल्ट कैसे आता है। तो वैसे तो आटा इसने बहुत अच्छा गूंदा जो मैंने ज़्यादा डाला है, लेकिन एक प्रॉब्लम ये आ रही थी कि ये मूव बहुत ज़्यादा कर रहा था, मूवमेंट हो रही थी बहुत ज़्यादा। तो वैसे तो मैं आटा जब गूंदती हूँ ना, तो हम 2 लोग हैं, मैं हाथ से भी गूंदती हूँ तो मैं थोड़ा गूंदती हूँ। तो आज मैंने जस्ट चेक करने के लिए ज़्यादा डाला था, तो अब आई थिंक मुझे नेक्स्ट टाइम आटा थोड़ा सा कम ही इसमें डालना होगा, कम ही क्वांटिटी रखनी होगी, ताकि अच्छे तरीके से ये जो है इसमें गूंदा जाए और मूवमेंट ज़्यादा ना हो। तो बहरहाल रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। आप सब पूछ रहे थे कि हमें रिव्यू दे दें इसका। मैंने आई थिंक ये सेकेंड टाइम यूज़ कर रही हूँ, मैंने इसको बिल्कुल अभी यूज़ नहीं किया। इसके सारे टूल्स मैं यूज़ कर लूँ और कुछ अर्सा यूज़ कर लूँ, चीज़ें करके देख लूँ इसमें यूज़ करके, फिर मैं आपको अच्छे तरीके से इसका रिव्यू दे सकती हूँ। अभी तो फ़िलहाल ये है कि जो भी मैं इसमें जैसा भी इसको यूज़ करूँगी मैं आपके साथ शेयर करती जाऊँगी अपनी डेली व्लॉग्स जो मेरे आते हैं डेली रूटीन में, तो आपको आइडिया हो जाएगा। और आप देख सकते हैं आटा अच्छा गूँध लिया था, बहुत अच्छा गूँध लिया था। अच्छा जी, कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि आप हमें ये बताएं कि इनका किस तरह से हम केयर कर सकते हैं। नॉन स्टिक के बारे में भी आते हैं, जूसर, ब्लेंडर और इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं ना, सबके बारे में आते हैं कि आप हमें बताएं। तो मैं आपको सिर्फ ये कहूँगी, मैंने उस दिन भी आपके साथ शेयर किया था कि जब भी कभी यूज़ किया करें कोई भी ऐसी चीज़, कोशिश किया करें इसको फ़ौरन ही आप वॉश करके और क्लीन करके रख दें। आप चाहे इसको थोड़ी देर रख देंगे, ड्राई हो जाएगा, और अगर आप इसको भिगो के रख देंगे तब भी ये होता है कि स्टेन्स आ जाते हैं, कलर फेड हो जाता है। तो मैं ऐसी कोई ख़ास केयर तो नहीं करती हूँ, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बताऊँ कि जब भी मैं यूज़ करती हूँ ना, तो मैं फ़ौरन ही क्लीन करके और वॉश करके रख लेती हूँ, ताकि जब तक मेरे बाकी किचन के काम कंप्लीट होते हैं, ये ड्राई हो जाते हैं, इसको फिर मैं ड्राई कर लेती हूँ और इनको इनकी जगह पे वापस रख देती हूँ। ऐसा कुछ ख़ास नहीं है। और नॉन स्टिक के बारे में भी बहुत से अगर होगा तो मैं अलग से बता दूँगी, लेकिन ये अभी मैं साथ यूज़ कर रही थी तो मेरे माइंड में आया, मुझे याद आ गया, मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। दूध जो है वो मैं जिस दिन गई थी ना, उस दिन मैं लेकर और रख के गई थी फ्रिज में। 1-2 दिन में दूध ख़राब नहीं होता, बिल्कुल ठीक रहता है। तो जब भी अभी कभी आपको ऐसा डाउट हो ना, आप ऐसा किया करें, आप फ़ौरन इसको बॉईल करके देख लिया। अगर इसका टेस्ट चेंज हो, स्मेल आए, कुछ भी ऐसा हो, तो फ़ौरन आपको पता चल जाएगा। लेकिन ये वाला दूध बिल्कुल ठीक है, 1-2 दिन में दूध ख़राब नहीं होता, तो बिल्कुल ठीक है। और नाश्ता हम लोगों ने कर लिया। उसके बाद मैं आपको ये दिखाऊं कि कल शाम से बारिश हो रही है और इतना माशाल्लाह अच्छा मौसम हुआ हुआ है, बहुत प्यारा मौसम हुआ हुआ है। अभी थोड़ी सी बारिश कम हुई है, वरना बहुत तेज़ मुसलसल तेज़ बारिश हो रही थी। तो अभी ज़रा बारिश कम हुई है, तो मैंने सोचा कि मैं अब कपड़े जो है वो वॉश कर लेती हूँ। और आप ये देखें कि जो मेरे हस्बैंड गए थे, बैग सारा मैले कपड़ों का ही लाए हैं, एक एक दिन के पहने हुए हैं, हाफ बल्कि एक दिन भी पूरा नहीं पहने हुए, और बहुत सारे कपड़े लेके गए थे, सारे के सारे मैले करके लाए हैं। तो अभी मैं बैग से कुछ तो मैंने पहले ही निकाल लिए थे, कुछ मैं अभी निकाल रही हूँ।
और अभी इनको मैं वॉश कर लूँगी क्योंकि बारिश अब रुक गई है, काफ़ी बारिश हो गई। आई थिंक फिर इतनी ज़्यादा नहीं होगी, इसके बाद हल्की फुल्की हुई तो देखा जाएगा। अच्छा जी, मैं काफ़ी बार बता चुकी हूँ लेकिन स्टिल क्वेश्चंस आ रहे हैं कि आप 2 लोग हैं और आप डेली कपड़े क्यों वॉश करती हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊँ, पहले तो ये कि बर्तनों में और कपड़ों में बहुत ज़्यादा बरकत होती है, बहुत ज़्यादा बरकत होती है। तो आप देखें ये पूरा भी बैग खाली किया है मैंने, ये सारे मैं वॉश करूँगी। उसके बाद ये होता है कि कपड़े डेली के होते हैं, घर के अलग होते हैं, बाहर के अलग होते हैं, रात के अलग होते हैं, बेडशीट्स होती हैं, टॉवल्स होते हैं, किचन के होते हैं। तो इस तरह से अगर आप देखें तो डेली कपड़े काफ़ी सारे हो जाते हैं। शायद फ़ील ऐसे होता है कि 2 लोग हैं तो काम नहीं होते होंगे, लेकिन 2 लोग हों, 5 लोग हों या जितने भी लोग हों, काम उतने ही होते हैं। बल्कि जब इंसान अकेला होता है ना, तो तब उसको बहुत ज़्यादा काम अकेले करने होते हैं, इसलिए कपड़े डेली वॉश होते हैं। ऑटो वॉश तो मैं डेली ही, ऑलमोस्ट डेली लगाती हूँ। छोटी वाली जो मैनुअल है वो मैं 1 दिन छोड़ के या कभी 2 दिन छोड़ के लगा लेती हूँ, क्योंकि उसमें मैं छोटे मोटे अपने कपड़े वॉश करती हूँ जो नए वाले होते हैं। और ये आप देखें, जिस दिन मैं गई थी उस दिन ये सारे कपड़े मैं वॉश करके और बेड पे सारे मैं बिछा कर गई थी। तो अभी इनको मैं सबको तह कर रही हूँ। तो एक अभी तय होते नहीं है कि दूसरे इतने सारे रेडी हो जाते हैं वॉश होने के लिए। तो इनको अभी मैं कबर्ड में रख दूँगी। और उसके साथ ये है कि अपने हस्बैंड के मैं अलग कर रही हूँ, क्योंकि अभी ये ड्राई क्लीनर को मैंने देने हैं। उनके वो भी डेली के होते हैं, जो ऑफिस जाते हैं तो वो अलग से होते हैं। तो अभी ये मैं अलग करूँगी, इसके साथ मैं हैंगर्स वगैरह और बैग में डाल के ये सारे सेपरेट करके और उसको अभी मैं दे दूँगी। अच्छा, उसके साथ मैंने सोचा कि मैं अपने जो घर के कपड़े हैं, मैं इस तरह से करती हूँ कि जो बाहर के होते हैं वो तो मैं आयरन करके हैंग कर देती हूँ। अपने कपड़े मैं खुद ही प्रेस करती हूँ, हस्बैंड के भी मैं खुद ही करती थी। अभी कुछ अर्सा हुआ है कि मैंने देना स्टार्ट किए हैं, क्योंकि बहुत बार बता चुकी हूँ मेरी रिस्ट में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। मैं आयरन करती हूँ तो मुझे थोड़ा सा ज़ोर लगता है, तो थोड़ा दर्द ज़्यादा होता है मुझे। और स्पेशली जब आप हस्बैंड के कमीज़ शलवार या शर्ट्स डेली के इस तरह से आयरन करें तो थोड़ी प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है, बहुत दर्द होता है मुझे। और इसलिए फिर उनके मैं दे देती हूँ। अपने मेरे जो घर के आप देखें, मैं बस इसको लाइट लाइट सा आयरन कर लेती हूँ इस तरह से। और ये तो डेली चेंज होते हैं, 1 दिन छोड़ के चेंज होते हैं। तो इनको मैं इस तरह तय करके फ़ोल्ड करके और रख देती हूँ। इनको मैं हैंगर में नहीं रखती हूँ, क्योंकि ये तो आम कपड़े हैं। और ये आप देखें, बस यही कुछ जोड़े हैं जो बार बार आप देखते हैं मैं पहनती हूँ, घर में पहनती हूँ। बाहर जाती हूँ तो कर लेती हूँ चेंज, दूसरे वाले बाहर के अलग होते हैं, लेकिन घर में तो बस यही कपड़े पहने जाते हैं। तो इस तरह से ना मैंने सोचा कि 5-10 मिनट लगेंगे, मैं इनको भी 2-3 जोड़े हैं, इनको भी मैं आयरन करके और मैं इनको रख देती हूँ, ताकि यह है कि ये काम भी मेरा जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा। और बाकी मैं कबर्ड्स में रख रही हूँ कपड़े। और अब मैं दोबारा किचन में आ गई हूँ। तो बर्तन इतने ज़्यादा नहीं थे, क्योंकि रात को तो मैं ऑलमोस्ट हमेशा वॉश करके सोती हूँ। और सुबह के नाश्ते के थे, बस थोड़े से ही बर्तन हैं। तो मैंने सोचा कि मैं इनको क्लीन कर दूं, क्योंकि कपड़े अभी वॉश हो रहे हैं सारे। बाकी कपड़े जितने थे वो मैंने रख दिए हैं, और बस इन बर्तनों को भी वॉश करके मैं रख दूंगी। तो दिन सारा इसी तरह बिज़ी बिज़ी गुजर जाता है। देखने में शायद लगता होगा कि कोई काम नहीं है, सारा दिन बस ऐसे ही बिज़ी गुजर जाता है। उसके साथ ये होता है कि मेरा अपना बहुत ज़्यादा काम होता है, क्योंकि यूट्यूब पे मेरा चैनल है, जो कि आप जिस पे देख रहे हैं मेरा व्लॉग। तो ये भी एक फ़ुल टाइम जॉब है, फ़ुल टाइम ड्यूटी है आपकी। घर के सारे काम करने के साथ ये भी, इसको भी आपको पूरा टाइम देना होता है। काफ़ी इस पे भी टाइम लग जाता है। और इसके साथ मैं बना रही हूँ शाम की चाय, क्योंकि आज मेरे हस्बैंड ऑफिस नहीं गए हैं। तो अभी हम दोनों चाय पियेंगे। और चाय पीते हुए ना, आज क्या हुआ कि हमें अचानक ही कहीं बाहर जाना पड़ गया। आप ये देखें, जैसा कि आज का टाइटल आपने देखा होगा मेरे ब्लॉग का, तो मेरी लाइफ ऐसे है कि जहाँ भी जाती हूँ, जो भी करती हूँ, घर में हूँ, बाहर हूँ, जहाँ भी हूँ, मेरा यूट्यूब का काम साथ साथ चलता रहता है। सारा दिन रात भी जब तक जागती हूँ मेरा ये काम चलता रहता है। और अभी हम जा रहे हैं बाहर, लेकिन आप देखें कि लैपटॉप मेरे पास है। मैं एक्चुअली नहीं जाना चाह रही थी, क्योंकि मैंने व्लॉग अपलोड करना था, लेकिन मेरे हस्बैंड ने कहा कि नेट भी है आपके पास, रास्ते में आप जो है इसको जितना काम है आप एडिट करके और अपलोड कर देना, लेकिन आपने साथ चलना है। तो एज़ अ व्लॉगर इतना इजी नहीं होता, आपको हर चीज़ को साथ लेके चलना होता है, चाहे घर के काम भी हों। सारा दिन आपको पता है घर के काम ही लगे रहते हैं, उसके साथ फिर उसको कैप्चर करना, उसको शूट करना, और वो सब करने के बाद फिर उसको कितना घंटे बैठ के एडिट करना, फिर अपलोड करना। और जब आप डेली व्लॉगिंग करते हो, मैं डेली व्लॉगिंग करती हूँ, डेली रात को 8 बजे मेरा व्लॉग आता है। तो मुझे 8 से पहले पहले सारा काम कंप्लीट करके अपना रखना होता है।
और यूट्यूब पे जब आप वीडियो लगाते हो ना, उसके बाद भी आपका काफ़ी काम होता है, ये सब चलता रहता है। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि जो भी मेरे मतलब मुझे इतने ज़्यादा मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि आप हमें बताएं और कुछ टिप्स दें, कुछ गाइड करें। यकीन करें, कुछ भी ट्रिक इसमें नहीं है। आप सिर्फ अपना अच्छा काम अपलोड करें, आप अपने सारे सब्सक्राइबर्स को, व्यूवर्स को इक्वल, जो आपसे प्यार करते हैं, इक्वल उनको आप उतनी ही इम्पोर्टेंस दें। वो दिन तो दूर ही नहीं है फिर आपकी लाइफ में जब आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। इंशाल्लाह बहुत कामयाबी मिलेगी। यूट्यूब पे आने का कोई भी ऐसा शॉर्टकट नहीं है, कोई भी ऐसा रूल नहीं है। हाँ, आपकी लक होगी तो शायद आप बहुत जल्दी आगे चले जाएंगे। मुझे तो ख़ुद बहुत टाइम लगा, 1 साल से मुझे ऊपर हो गया, और अब जाके माशाल्लाह इतना ज़्यादा मुझे प्यार मिलता है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं ये काम करूं। पैसे के लिए कुछ भी नहीं होता। जब आपको शौक़ होता है ना, जब आपको सबसे बात करने में, वीडियोस बनाने में, एंजॉय करोगे जब आप अपने काम को, तभी आपको मज़ा आएगा और अगलों को भी देखते हुए अच्छा लगेगा। और आप देखें, रोड पे अभी मैं यहाँ पे अपनी वीडियो अपलोड कर रही हूँ, आप सिर्फ ये देख लें कि इससे ही आपको आइडिया हो जाएगा कि मेरा काम किस तरह से चलता है और मेरी लाइफ किस तरह से गुज़रती है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि यहाँ पे भी मुझे कमेंट एक आया कि मैं आपको आइंदा मैसेज नहीं करूँगी, आपने मुझे रिप्लाई नहीं किया, आपने लेट किया। और मैं यहाँ पे ठहर के मैसेज, आपके कमेंट्स का रिप्लाई भी कर रही थी, अपलोड भी कर रही थी, और उसके साथ अपनी फैमिली को भी टाइम दे रही थी। तो ये मेरी लाइफ है एज़ अ व्लॉगर, और अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने ये खुद ही अपने लिए चूज़ किया है। और मेरी फैमिली का बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट है और मैं बहुत खुश हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद हम घर आ गए हैं, 10:30 हो रहे हैं। तो हम लोग ये देखें लेकर आए थे चाइनीज़ भी, लाज़ानिया भी, और अम्मी ने भी खाना बना लिया था, कटलेट्स बना ली थी। तो अब मैं आपको साथ साथ जाते हुए ये भी बता दूं कि मैंने जस्ट चाइनीज़ और लाज़ानिया के 1-2 स्पून्स लिए, और कटलेट जो है उसके ऊपर से सारा ऑयल वगैरह टिश्यू पेपर से हटा के वो लिया था। उसके अलावा मैंने बिल्कुल भी रोटी और मीट या सालन कुछ भी टेस्ट भी नहीं किया। तो ये भी मैंने आपको गाइड कर दिया है कि आप इस तरह से अपना हेल्दी फूड, या आप इस तरह का जितना भी फूड है, आप पोर्शन कंट्रोल करके एंजॉय कर सकते हो। तो चलें जी, अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। कल इंशाल्लाह ताला मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करके जाइएगा। कल इंशाल्लाह ताला मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।